नमस्कार दोस्तों, हेल्प कार्यक्रम में आप सबका फिर से स्वागत है। आज का सत्र है समय प्रबंधन। क्या हम शुरू करें? बिल्कुल, बिना कोई समय गवाए हमें शुरू करना चाहिए। समय हमारा सर्वाधिक अमूल्य साधन है। ऐसा क्यों है? चलिए एक वीडियो देखते हैं जिसमें एक अमूल्य साधन के रूप में समय के महत्व को बड़ी ही खूबसूरती से दर्शाया है। Imagine you had a bank account that deposited 86,400 rupees each morning. The account carries over no balance from day to day, allows you to keep no cash balance, and every evening cancels whatever part of the amount you had failed to use during the day. What would you do? Draw out every rupee each day? We all have such a bank. Its name is time. Every morning it credits you with 86,400 seconds. Every night it writes off as lost whatever time you have failed to use wisely. It carries over no balance from day to day. It allows no overdraft, so you can't borrow against yourself or use more time than you have. Each day the account starts fresh. Each night it destroys any unused time. If you fail to use the day's deposits, it's your loss and you can't appeal to get it back. There's never any borrowing time. You can't take a loan out on your time or against someone else's. The time that you have is the time that you have, and that's it. Time management is yours to decide how you spend time. Just as with money, you decide how you spend the money. It is never the case of us not having enough time to do things, but the case of whether we want to do them and where they fall in our priorities. So use your time wisely. अब बताएं, वीडियो में बताए गए मुख्य संदेश कौन से थे? आप में से कुछ लोग अपना हाथ ऊपर उठाएं और जवाब दें। यह आपसी वार्तालाप का समय है। हमारा समय बैंक। हम सभी के खातों में हर रोज सुबह 86,400 सेकेंड या पल जमा होते हैं। इन सभी सेकेंडों को 24 घंटों के भीतर इस्तेमाल करने की हमें अनुमति है। हम इस्तेमाल न किया गया एक भी सेकेंड आगे नहीं ले जा सकते। ओवरड्राफ्ट अर्थात खाते में जमा से अधिक निकालने की अनुमति नहीं है, इसलिए हमें समय का सदुपयोग करना चाहिए। समय का सही उपयोग करने के लिए पहला कदम है एक कार्यसूची बनाना। कार्यसूची क्या है? कार्यसूची योजना बनाने का एक साधन है। यह एक जांच सूची है। यह एक दिन की या हफ्ते भर की हमारी गतिविधियों का संचालन करने और अपनी जिम्मेदारियों को संभालने में हमारी मदद करती है। यहाँ कार्यसूची का एक नमूना दिया गया है जिससे आपको अपनी गतिविधियों की सूची बनाने में मदद मिलेगी। एकदम मुद्दे पर, स्पष्ट और संक्षिप्त रहे। एक बार कार्यसूची तैयार हो जाए तो हमें हर एक गतिविधि को समय सीमा के साथ प्राथमिकता में रखना चाहिए। प्राथमिकता में रखना क्या है? यह कुछ और नहीं बल्कि जिस क्रम में गतिविधि को पूरा किया जाना चाहिए, महत्व के उस क्रम को स्थापित करना है। याद रखें, प्रमुख चीजें प्रथम। आइए एक रोचक वीडियो देखें जो गतिविधियों की प्राथमिकताओं को निर्धारित करने और समय को सदुपयोग करने पर रोशनी डालती है। There's a well-known story about a university professor who wanted to make a point about how we make the most of our time. The professor stood before his class with some items in front of him.
When the class began, without speaking, he picked up a large empty jar and proceeded to fill it with rocks about 2 inches in diameter. He then asked the students if the jar was full. They agreed that it was full. So the professor then picked up a box of pebbles and poured them into the jar. He shook the jar lightly and watched as the pebbles rolled into the open areas between the rocks. The professor then asked the students again if the jar was full. They chuckled and agreed that it was indeed full this time. The professor picked up a box of sand and poured it into the jar. The sand filled the remaining open areas of the jar. "Now," said the professor, "I want you to recognize that this jar signifies your life. The rocks are the truly important things, such as family, health, and relationships. If all else was lost and only the rocks remained, your life would still be meaningful. The pebbles are the other things that matter in your life, such as work or school. The sand signifies the remaining small stuff and material possessions. If you were to put sand into the jar first, there is no room for the rocks or the pebbles. The same can be applied to your lives. If you spend all your time and energy on the small stuff, you will never have room for the things that are truly important. Pay attention to the things in life that are critical to your happiness and well-being. Take time to look after your health, play with your children, go for a run, write a letter to your grandmother. There will always be time to go to work, clean the house, or watch TV. Take care of the rocks first, the things that really matter. Set your priorities. The rest is just pebbles and sand." वाह, यह कितना सरल लेकिन सोचने पे मजबूर करने वाला जीवन के लिए उपयोगी एक बहुत ही अच्छा प्रयोग है। यह बोतल किसी के भी जीवन में होने वाली सभी चीजों का प्रतिनिधित्व करता है। पत्थर हमारे जीवन की बड़ी और महत्वपूर्ण चीजों की प्रतिनिधित्व करता है, जैसे हमारी शिक्षा, परिवार, स्वास्थ्य और दूसरों के लिए हमारी सेवाएं। कंकड़ हमारे जीवन की वे दूसरी चीजें हैं जो इसे अर्थ देती है, जैसे कि हमारी नौकरी, हमारा घर, हमारे शौक, खेलकूद और हमारी दोस्तियां। रेत और पानी उन छोटी चीजों को दर्शाता है जो हमारे समय को भरते हैं, जैसे कि टीवी देखना, फेसबुक, ट्विटर या रोजाना के कामों के लिए भागदौड़। सुनिश्चित करें कि आप पत्थरों को पहले भीतर डालें, वरना आप बाकी सबको डाल नहीं पाएंगे। तब कंकड़ों से उतना फर्क नहीं पड़ेगा। दोस्तों, मुझे यकीन है कि आप सभी ने उपलब्ध समय के भीतर अपनी गतिविधियों को प्राथमिकता देने के महत्व को समझ गए होंगे। आपके लिए बड़े पत्थर कौन से हैं? आपकी प्राथमिकताएं क्या हैं? यह आपके लिए विचार करने का समय है। अपनी आंखें बंद करें, इन प्रश्नों पर 30 सेकंड के लिए विचार करें। क्या मैं सब कुछ अपनी प्राथमिकताओं के अनुसार कर रहा हूं? अपनी आंखें बंद करके सुने और इन सकारात्मक खतनों को महसूस करें। मैंने अपनी जीवन की बड़ी चीजों या जरूरी चीजों को पहचान लिया है। मैं अपनी प्राथमिकताओं के अनुसार अपनी समय सारणी बनाऊंगा। मैं अपनी योजनाओं के अनुसार काम करूंगा। अब धीरे से अपनी आंखें खोलिए। आपकी स्वीकारोक्तियों को यथार्थ बनाने के लिए यहाँ कुछ सरल और उपयोगी संकेत हैं। आप इनमें से कुछ जानते होंगे, लेकिन अपनी याददाश्त को ताजा करना हमेशा अच्छा होता है। पहले और सबसे महत्वपूर्ण युक्ति है, सुस्त या आलसी ना बने। क्या आपको कछुआ और खरगोश की कहानी याद है? खरगोश ने सोचा है कि उसके पास तो दुनिया भर का समय है और वह दौड़ हार गया।
बिना समय गवाए कछुआ धीमी और स्थिर गति से चलता रहा और दौड़ जीत गया। चलिए कछुए जैसा बने। समय अंतराल यानी बफर टाइम क्या है? समय अंतराल है अपनी कार्यों के बीच में से खास तौर पर थोड़ा सा अतिरिक्त समय रखना। यह आलसी होना नहीं है, ये समझदारी है। जब एक कार्य से दूसरे कार्य पर जाएं, तो इस बदलाव के लिए आपको अपने दिमाग को थोड़ा समय देना चाहिए। थोड़ा समय अंतराल रखने से ऐसा सहजता और आसानी से हो जाता है। हमारी रोजाना जिंदगी में थकना और पस्त हो जाना सामान्य सी बात है। जब हमारी शक्ति समाप्त हो जाती है, तो हम किसी भी खास कार्य को पूरा करने में ज्यादा समय लेंगे। इसलिए जिस तरह हम अपने मोबाइल फोन को रिचार्ज करते हैं, ठीक उसी तरह हमें स्वयं को दोनों ही शारीरिक और मानसिक स्तर पर रिचार्ज करने की जरूरत होती है। हम सभी अपनी बैटरीज को रिचार्ज करने के तरीकों को जानते हैं, लेकिन आइए हम इसे फिर से एक बार देखें। आपको शारीरिक रूप से स्वास्थ्य और ऊर्जावान रखने के लिए पौष्टिक भोजन, पानी पीना, योग और व्यायाम बहुत महत्वपूर्ण है। नाश्ता जरूर करें, अपना नाश्ता करना कभी ना भूलें। एक विद्यार्थी के रूप में आपको बहुत ही मानसिक गतिविधियां करनी होती है, जो आपको दिन के अंत में थका देती है। आप पहले से ही जानते हैं कि आपको क्या करना है। कुछ समय रिलैक्सेशन यानी शीतलीकरण और ध्यान में बिताएं, इसे दिनचर्या बनाएं। दोस्तों, आइए कुछ और उपयोगी सुझाव देखते हैं। अपनी नजर के सामने एक घड़ी रखें। जब आप अपने कार्य में पूरी तरह डूब जाते हैं, तो यह समय पर नजर रखने में आपकी मदद करेगी। यह बेहतर होगा कि परीक्षा, रिकॉर्ड जमा कराना आदि जैसे महत्वपूर्ण कार्यक्रमों को एक कैलेंडर पर अंकित करके रखा जाए। अलार्म या छोटी पर्चियों के रूप में स्मरण पत्र भी समय पर कार्य करने में आपकी मदद करते हैं। आप स्वयं को कितना भी व्यस्त क्यों ना समझे, आप हमेशा उससे कहीं ज्यादा कर सकते हैं। आपको केवल यह करने की जरूरत है कि अपनी गतिविधियों को ऐसा क्रम निर्धारित करें जिसमें आपको उन्हें करना ही होगा। नजर रखें कि वे समय पे किए गए या नहीं, तब आप जिंदगी की दौड़ को भी जीत पाएंगे। हमारे पास एक ऐसा वीडियो है जिसमें समय प्रबंधन की सभी सुझावों को संक्षिप्त में प्रदर्शित किया गया है। आइए इसे देखें।
आइए वापस दोहराएं। गुजारा हुआ समय दोबारा नहीं आता। असरदार समय प्रबंध के लिए कुछ सुझाव। अपनी गतिविधियों को समय सीमा के साथ प्राथमिकता में रखें। योजना बनाते हुए समय अंतराल यानी बफर टाइम रखें। कार्य को कैलेंडर पर नोट करें। खुद को ऊर्जावान बनाएं। पौष्टिक आहार, योग, व्यायाम, शीतलीकरण और ध्यान। सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों, सक्रिय बने और समय का सदुपयोग करें। एक बहुत ही सुंदर उदाहरण जिसमें कहा है, बुरी खबर है कि समय उड़ जाता है, अच्छी खबर है कि उड़ाने वाला चालक आप ही हैं। कितना सटीक और सही है। समय उड़ जाता है, पर याद रखें कि कुशलता पूर्वक अपने जीवन को इस उड़ान का प्रबंध करने वाले चालक हम ही हैं। धन्यवाद दोस्तों, मौज करें। आप सबसे अगले सप्ताह फिर मिलेंगे।